गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो अराउंड 8 days आर लेफ्ट फॉर अवर IBPS RRB ऑफिसर एंड फॉर सम 14 days फॉर देयर प्री एग्जामिनेशन. एंड दीज डेज आर वेरी क्रूशल एंड इम्पॉर्टेंट. बट दी एट द सेम टाइम वी हैव टू कीप लॉट ऑफ मेंटल पीस एंड बैलेंस ड्यूरिंग दीज डेज. Some candidates, they lose their initiative of earlier days during last few days. Why? Because they get into panic. How we will prepare in last 8 days or 14 days. There is no need of panic. For such competition, it is improving our personality on regular basis. It is not that few days preparation is very, very crucial. Yes, every moment, every day adds to our knowledge, but we need not unnecessarily panic over less time. So this is the time when you should remain at peace. This is first. Now, today you will attempt the 15th mock test of IBPS Officer 2020 series. Link is available in description and comment column. Very good quality mock test I have suggested you. Many of you have already taken this mock test. If you have not subscribed to this mock test, subscribe it today. Click the link, register your particulars, take half yearly and yearly plan. Because not only you will get the prem exam mocks, you will get for mains and for other bank exams also. So it is always advisable to go for half yearly or yearly plan. After attempting your mock test, you will jot down your focus area. Now, as prem is close, you have to redefine your strategy. Now, 80% of your time should be devoted to mock test plus focus on two subjects, that is quant and reasoning. And you have to distribute more time to the subject where you are weak. If a person is weak in quant, he should spend more time on that. If a person is weak in reasoning, he should spend more time on that. On remaining 20% time, you can read current affairs and watch banking financial economic awareness videos. Because still there is a time, so we will try to gain current affair knowledge day-to-day basis. 3 to 4 days before, we will stop reading current affairs. But still there is a time. If you spend 80% time on prem preparation and devote just 20% time for current affairs and banking awareness, this will go long way in clearing your main examination and interviews. For current affair, I have suggested you a very good link. Link is available in description. Click the link, you will land up on the app, download the app, take current month, current year plan, apply coupon code AA03, you will get 10% off. And start raising this current affair. Today I am not well, but this is crucial period. I cannot stop guiding you. Then you must watch 10 to 15 videos from Banking Financial Economic Awareness playlist. Link is available in description. And how to maintain good health, I have given you videos. Watch those videos. God help you. God bless you. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. IBPS PO के अब हमारे 8 दिन और 14 दिन रह गए. और ये बहुत important है, ये दिन हम कैसे व्यतीत करते हैं. काफ़ी लोग इसमें पैनिक में आ जाते हैं, परेशानी में आ जाते हैं और वो अपना बना बनाया खेल बिगाड़ लेते हैं. जो आपने अब तक की पढ़ाई की है वो आपको अल्टीमेट सिलेक्शन कराने में मदद करने वाली है. तो अननेसेसरी एक तो चिंता में नहीं जाना है, परेशान नहीं होना है कि दूसरे की अच्छी परफॉर्मेंस आ रही है, मेरी नहीं आ रही है, मेरा क्या होगा. खाली एक वैकेंसी नहीं है, हजारों वैकेंसीज हैं. अगर किसी की अच्छी परफॉर्मेंस आ रही है तो आपकी भी अच्छी आ रही है, आप दोनों का सिलेक्शन हो सकता है.
कई लोग किसी की परफॉर्मेंस देख के परेशान होने लगते हैं, इसकी जरूरत नहीं है। आपका कंपटीशन उस व्यक्ति से नहीं है जिसकी परफॉर्मेंस आप देख रहे हैं, आपका कंपटीशन ऑल इंडिया है, मोर स्पेशली उस स्टेट के लोगों से है जिस स्टेट के लिए आपने अप्लाई किया। तो अननेसेसरी वरी मत रखिए। काफ़ी लोग होंगे जिनकी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस होगी, कुछ की मॉडरेट होगी, कुछ की लो होगी, मगर अगर हम धैर्य बनाए रखेंगे तो हम भी सक्सेसफुल कैंडिडेट की लिस्ट में आ जाएंगे। आज आपने 15वां मॉक टेस्ट IBPS RRB ऑफिसर सीरीज का अटेम्प्ट करना है। बहुत ही शानदार मॉक टेस्ट मैंने आपको सजेस्ट किए, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट कॉलम में है। जिन्होंने अभी तक ये मॉक टेस्ट नहीं दिया वो इस लिंक को क्लिक करेंगे और अपने पर्टिकुलर रजिस्टर करेंगे और हाफ ईयरली ईयरली प्लान ले लेंगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि अभी तो प्रीम स्टेज है, इसके बाद मेन भी आना है, बाकी सब एग्ज़ाम्स भी आने हैं। तो हाफ ईयरली प्लान लेने से और ईयरली प्लान लेने से आपको कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है, हर एग्ज़ाम के लिए अलग मॉक टेस्ट नहीं लेने पड़ते। अब आपने मॉक टेस्ट कर लिया, अपने वीक एरिया नोट कर लिया, अब क्योंकि प्रीम नज़दीक है तो आपको क्या करना चाहिए, पूरे दिन का 80% टाइम मॉक प्लस दो सब्जेक्ट्स को देना चाहिए। वो 20% टाइम के अंदर आप करंट अफेयर और बैंकिंग अवेयरनेस को कवर करिए। जब 3-4 दिन रह जाएंगे एग्जाम को तब हम एक्सक्लूसिव दो सब्जेक्ट को देखेंगे, पर अभी आपको कुछ टाइम करंट अफेयर को जरूर देना चाहिए। इन दो सब्जेक्ट में भी जिसमें आप वीक है, मान लो कोई रीजनिंग में वीक है वो ज्यादा टाइम रीजनिंग को देगा, कोई क्वांटिटेटिव में वीक है वो उसको देगा, तो आपने अपने हिसाब से इसको एडजस्टमेंट करनी है। इसके बाद करंट अफेयर का मैंने अच्छा सोर्स आपको बताया, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया, इस लिंक को आप क्लिक करिए। इस लिंक को क्लिक करते ही आप एक ऐप पे पहुंचेंगे, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और 2021 का प्लान सब्सक्राइब कर लीजिए। कूपन कोड AA03 इस्तेमाल कर लीजिए, 10% आपको ऑफ मिल गया और अच्छी करंट अफेयर की एक्सेस मिल गई। इसको पढ़ना शुरू करें, ये आपके बहुत मदद आने वाला है, इसको आप पढ़िए। इसके अलावा 10 से 15 वीडियोस बैंकिंग फाइनेंशियल इकोनॉमिक अवेयरनेस की जरूर देखें, उसका लिंक भी मैंने आपको दिया डिस्क्रिप्शन में, ये वीडियोस हैं, इनको आप लगातार पढ़ते चले जाएं। इसके बाद अच्छी सेहत कैसे मेंटेन करें, ये वीडियोस का प्लेलिस्ट भी मैंने आपको दिया, इन वीडियोस को देखें, सेहतमंद रहें और अच्छे मन से एग्जाम के अंदर अपीयर हो। तो चिंता छोड़ देनी है, सिर्फ हमें अपना एफर्ट करना है, रिजल्ट अच्छा जरूर आएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।